ୱାଓ ଦେଖି ପାରୁଛନ୍ତି ନା ଆପଣମାନେ କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲର୍ ହେଇଛି। ଆଉ ବହୁତ କମ୍ ମସଲାରେ ମୁଁ ବନେଇଥିଲି, ଆପଣମାନେ ପୁରା ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିଲେ ଜାଣିପାରିବେ। ଆଉ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଝୋଳଟା ଦେଖନ୍ତୁ, ପାଣିଆ ପାଣିଆ ଝୋଳଟା ବି ହେଇଛି, ମାନେ ମଟନ୍ ଝୋଳ ଭଳିଆ। ମଟନ୍ ଖାଇଲେ ତ ବହୁତ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍, ଆଜିକାଲି ବହୁତ କୋଲେଷ୍ଟ୍ରଲ୍ ହାଇ ବାହାରୁଛି, ଆଉ ଡକ୍ଟରମାନେ ବି ରେକମେଣ୍ଡ କରୁଛନ୍ତି ମଟନ୍ ଖାଇବା ପାଇଁ। କିନ୍ତୁ ଏଇଟା ଯେଉଁ ବ୍ଲାକ୍ ଆଣ୍ଡ ଯେଉଁକି ମେଡ଼ିସିନାଲ୍ ଚିକେନ୍, ଏଇଟାକୁ ଆପଣମାନେ ବନେଇକି ଖାଇବେ, ବହୁତ ପ୍ରକାର ଆଦରେ ବେନିଫିଟ୍ ଅଛି, ହେଲ୍ଥ ବେନିଫିଟ୍। ନମସ୍କାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ଆପ୍ ସବକୋ ରିଙ୍କୁନ୍ ୱାଲ୍ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସ୍ୱାଗତ ହେ। ଆଜ୍ ମେ ଏକ ହେଲ୍ଦି ରେସିପି ଲେକେ ଆଇ ହୁଁ, ଯେଉଁ କି ନନ୍ ଭେଜ୍ କି ଆଇଟମ୍ ହେ, ବହୁତ ହେଲ୍ଦି ହେ। ମେ ସାରି ଉସକା କ୍ୟା କ୍ୟା ବେନିଫିଟ୍ ହେ, ଉସକୋ ଖାନେ ସେ ହମେ କ୍ୟା କ୍ୟା ବେନିଫିଟ୍ ମିଲେଗା, ତୋ ମେ ସାରି ବାତ ଭିଡ଼ିଓ କେ ଅନ୍ଦର ବତାତି ରହୁଁଗି। ଅର୍ ପ୍ଲିଜ ଇସକୋ ପୁରା ଭିଡ଼ିଓ ଆପ୍ ଦେଖନା, ଅର୍ ଇଏ ବାଲା ଯେଉଁ ମେ ନନ୍ ଭେଜ୍ କି ଆଇଟମ୍ ବନାଉଁଗି, ଆପ୍ ଏକ ବାର ବନାକେ ଖାଇଏ, ବହୁତ ୟୁନିକ୍ ଟେଷ୍ଟ ଲଗେଗା ଅର୍ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲଗେଗା। ଆପ୍ ଯେଉଁ ବହୁତ ସାରା ଲୋକ ମଟନ୍ ଚୁଜ୍ କରିଥାଏ ଖାନେ କି ଲି, ଓ ଇଏ ଅଗର ଏକ ବାର ଖାଏଙ୍ଗେ ଇଏ ବାଲା, ତୋ ଇଏ ମଟନକୁ ଭୁଲ ଯାଏଙ୍ଗେ। ଇସକା ନାମ ହେ କଡ଼କନାଥ, ଉସକା ମେ ସାରେ ପ୍ରିପାରେସନ୍ ଆପକୁ ବତାତି ରହୁଁଗି। ଚାଲିଏ, ହଁ ଅର୍ ଏକ ବାତ ମେ ଭୁଲ ରହି ହୁଁ, ମେ କୁଛ କୁଛ ବାତ ଓଡ଼ିଆ ମେ ବି ବୋଲୁଁଗି, କ୍ୟୁକି ବହୁତ ସାରେ ମେରେ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ବୋଲତେ ହେଁ କି ଆପ ଓଡ଼ିଆ ମେ ବାତ କରୋ, ତୋ କୁଛ ବାତ ହିନ୍ଦୀ ମେ ବାତ କରୁଁଗି, କୁଛ ବାତ ଓଡ଼ିଆ ମେ ବାତ କରୁଁଗି। ଅଗର କୋଇ ମେରା ମିଷ୍ଟେକ୍ ହୋ ଯାଏ କୋଇ ବାତ କରନେ ସେ, ତୋ ପ୍ଲିଜ ମୁଝେ କ୍ଷମା କରିଦେଙ୍ଗେ। ଅର୍ ଆପକୁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ହେ, ଆପ ମେରେ ଚ୍ୟାନେଲ ଆପ ଅଗର ପହଲି ବାର ଦେଖ ରହେ ହେଁ, ତୋ ପ୍ଲିଜ ଲାଇକ ସେୟାର ସବସ୍କ୍ରାଇବ କିଜିଏ। ଚାଲିଏ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରତେ ହେଁ। ये देखिए, इसका कड़कनाथ बोलते हैं और इसको ब्लैक मासी भी बोलते हैं, और इसका उसका मीट है, बहुत कलर है इसका ब्लैक कलर। इसमें थोड़ा मैं हल्दी और थोड़ा सरसों के ऑयल उसको डाल के मैरिनेट करके रखना है एक घंटा। ये मांसटा देखा को कड़ा, आदि मुझे हलदी आल टे सोरस तेल टे पकई गोल मुझे रखीदेली गोटे घंटा पर्यंत ମ୍ୟାରିନେଟ୍ କରିକି। ଆଉ ତା'ଦେହରେ ମସଲାରେ ଚାରିଟା ପିଆଜ, ଆଳୁ ଦୁଇଟା, ଟମାଟୋ, ରସୁଣ, ଅଦା ଏତିକି ନେଇଛି ମସଲାରେ। ଆଉ ଜିରା ଟିକେ, ଧନିଆ ଗୁଣ୍ଡ, ଅଳେଇଚ, ଡାଲଚିନି, ଶୁଖିଲା ଲଙ୍କା ଦୁଇଟା, ତେଜପତ୍ର ଏତିକି ନେଇଛି। ଅର୍ ତା ସହିତ ଲଙ୍କା ଗୁଣ୍ଡ, ହଳଦୀ ଗୁଣ୍ଡ ଆଉ ଲୁଣ ଏତିକି ଦରକାର, ଟେଷ୍ଟ ଅନୁସାରେ ଆପଣ ଯେତିକି ଆପଣ ପକେଇ ପାରିବେ। ବହୁତ କମ୍ ମସଲାରେ ମୁଁ ଏଇଟା ତିଆରି କରିକି ଦେଖେଇବି, ପୁରା ଦେଶୀ ରନ୍ଧା, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗିବ ଆଉ ବହୁତ ୟୁନିକ୍ ଫ୍ଲେଭର ଆସିବ। କୁକର୍ଟା ମୁଁ ଗରମ କରିଦେଲି, ତା ଦେହରେ ତେଲ ପକେଇଦେଲି, ତେଲଟା ଟିକେ ଗରମ ହୋଇଗଲା ପରେ ତାକୁ ଆଳୁ ଯେଉଁ ଦୁଇଟା ମୁଁ ରଖିଥିଲି ତାକୁ କାଟିଦେଲି ଅଧା କରିକି, ତାକୁ ମୁଁ ଭାଜିଦେଲି। ଏବେ ହମ୍ ତେଲ ଡାଲ ଦେଇଗେ କୁକର୍ ମେ, କୁକର୍ ଗରମ ହେନେ କେ ବାଦ ଉସମେ ମାନେ ଦୋ ଆଳୁ ଯେଉଁ କାଟ କେ ରଖା ଥା 4 पीसेस होगा, उसको अच्छे से फ्राई करके रखना है। उसके बाद न्यू व्यूअर्स को मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ, अगर मेरी चैनल आप देख रहे हैं प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। जो भी तेल हमारा बचा हुआ है उसमें मैं एक चम्मच चीनी डाल रही हूँ, उसको कैरमलाइज करना है। तो उसको जैसे वो कैरमलाइज हो जाए उसमें जो भी हमारा खड़ा मसाला है मैं उसको डालूँगी, और गरम मसाला उसको डालूँगी। पहले मैं प्याज डालूँगी, थोड़ा सा प्याज डालने के बाद, क्योंकि यहाँ पे पहले इसीलिए डाला प्याज क्योंकि कैरमलाइज हमारा जल जाएगा, इसीलिए मैंने पहले प्याज डाला। प्याज के साथ साथ मैंने जो भी खड़ा मसाला रखा है, ये देखिए तेज़पत्ता, सूखा मिर्ची, इलायची और दालचीनी, इसको मैं डाल रही हूँ। इसको अच्छे से फ्राई करना है। ଚିନିଟା ଗୋଟେ ଚାମଚ ପକେଇବା ତେଲରେ, ଚିନିଟା କାରାମେଲାଇଜ୍ ହେଇଗଲା ପରେ ପିଆଜ ପକେଇବା, ତା ସହିତ ତେଜପତ୍ର, ଅଳେଇଚ, ଡାଲଚିନି ଆର ଦୁଇଟା ଶୁଖିଲା ଲଙ୍କା, ତାକୁ ପକେଇକି ଟିକେ ଫ୍ରାଏ କରିବା। ମେ ଯେଉଁ ଇଏ ରେସିପି ବନା ରହି ହୁଁ, କଡ଼କନାଥ ରେସିପି, ବ୍ଲାକ୍ ହେନ୍, ଯେଉଁ କି ହିନ୍ଦୀ ମେ ବ୍ଲାକ୍ ମାସି ବି ବୋଲତେ ହେଁ। ଇସମେ ଭିଟାମିନ B1, B2, B6, B12, ଭିଟାମିନ ସି ଅର୍ ଭିଟାମିନ ଇ ହେ। प्याज हल्का गोल्डन ब्राउन होने के बाद मैंने उसमें चिली पाउडर डाल दिया है 2 स्पून, और हल्दी पाउडर, और उसमें सॉल्ट, आप सॉल्ट आपके स्वाद के अनुसार आप डाल सकते हैं।
प्याज टिके भाजी हेगला परे तापरे मु हलदी गुंड लंका गुंड आउ लुण पकेली जति के आपण स्वाद अनुसार पकेबे। एबे मु जो मसाला रखी जो कि प्याज अदा रसुण बटा आउ तादरे जीरा बटा तादरे मिसे कि मु बाटी थिली आउ गोटे टमाटो ताकु मु पकेई के एबे फ्राई करबी। जो मैंने अदरक लहसुन और टमाटर पीस के रखा था उसको मैंने डाल के फ्राई कर रही हूँ, और उसके साथ मैंने जो ये देखिए धनिया पाउडर उसको भी 2 चम्मच मैंने डाला है, और थोड़ा सा उसका पानी में डाल रही हूँ, थोड़ा उसको अच्छे से फ्राई करना है। धनिया पाउडर 2 चम्मच पकेला परे आमे ताकू मसलाटा को भल से कसिबा आउ 2 मिनट ताकू ढांकी के रखिबा जेमेती कि मसलाटा भल से सिझि जिवो। कड़कनाथ को रोसई करके आम खाइले तार बेनिफिट आमको कौन मिल लोएस्ट कोलेस्ट्रोल आदि अच्छी हाई एंटीऑक्सीडेंट और लोएस्ट फैट हाई फैटी एसिड हाई आयरन और हाई एनिमो एसिड बूस्ट एनर्जी बहुत सारा फायदा आदि अच्छी। मसाला अच्छे से भून चुका है, तेल भी निकल चुका है। मैंने जो मैरिनेट करके रखा था ब्लैक हेन कड़कनाथ को उसको अभी इसी समय मसाला में डाल के उसको फ्राई करना है। ये आमर भलरे मसालाटा हो जा तेल भी उठी आसी जोटा मु रखी थी मैरिनेट करके रखी थी कड़कनाथ ब्लैक हेन को ताकू आम एवं पकईकि आम भलसे मसलार सहित मिलेबा आउ तार भलसे कसिबा। मैं जो आज बना रही हूँ कड़कनाथ ब्लैक हेन को इसमें बहुत कम तेल मसाला में मैं आज बना रही हूँ, जो कि हमारे गांव में बहुत कम तेल मसाला में बनाते हैं, जो कि बहुत देसी फ्लेवर एक देसी फ्लेवर आता है और देसी अंदाज में ये बनाते हैं, और आपको लगेगा जैसे गांव के बना हुआ आप खाना खा रहे हैं। मैंने 4 ग्रीन चिली उसको मैंने काट के रखा था उसको डाल रही हूँ बीच में, क्योंकि ये थोड़ा अच्छा फ्लेवर आता है और बहुत टेस्ट लगता है इसको बीच में डालने के और फ्राई करने से। ब्लैक हेन आधा हो चुका है, मैं हस्बैंड को दे रही हूँ, वो बताएंगे कैसा लग रहा है। जस्ट वांटेड टू हाईलाइट फ्यू थिंग्स एटाकू ओडिया रे कड़कनाथ कहुची। आरे बहुत इनग्रीडियंट्स अच्छे जोटा कि हेल्थ पाई बहुत बेनिफिट। आम आज आपको प्रिपरेशन बहुत भल तरीके से करिचु जोटा कि आपण मैंने खाइबे। हाइलाइटेड पॉइंट हला आरो प्रोटीन इनग्रीडियंटा जोटा बॉडी पाई जोटा हेल्थ इफेक्ट रहिबो। जदि आपण रेगुलर जिम करुनाहंती बा करुछंती ताले सप्लीमेंट हिसाब रे बहुत बड़ काम कर जो माने करू नाहंती से माने को सजेस्ट करी ए प्रकार चिकन खाइबा पाई, कारण ब्रॉयलर चिकन ना आजिकाली किछि रोगुनी तार वेरिएशन इन दैट सेंस इनग्रीडियंट्स आपण कहि परिबे, कारण जदि इनग्रीडियंट्स नाही त बॉडी रे सप्लीमेंट नाही त रियलिटी सेंस रे इटा बहुत बढ़िया जिनस जोटा कि आपण एमती घरे बनि खाइ परिबे। आज मो वाइफ बहुत बढ़िया जिनसटा बनैछंती जोटा कि आपणकर देशी चिकेन आख्या दूची आउ बर्तन खाऊची आ बहुत एंजॉय करची आउ आपण सजेस्ट करी नाटा कौन से चिकेन नाटा कौन कहूना कड़कनाथ। अच्छा रिपीट करूची आपण को केते बाट खोजी खोजी जाई आणल कड़कनाथ को 5 किलोमीटर भाईना 5-5-10 किलोमीटर एथ पई जीवा हेची आउ ई चिकेन टा कलेक्ट करिया पई बहुत समय भी लागीची। आपण माने सेमती खाइबे एमती ब्रॉयलर मु डिस्करेज करी इन दैट वे इट इज नॉट गुड सप्लीमेंट फॉर द बॉडी बट ई चिकन खाइबे बहुत ही टेस्टी ओ खाई गडी कोन दो वन वर्ड इज बडी मेडिसिनल चिकन इट इज अनडाउटेडली ए मेडिसिनल चिकन। एबे टिके कसा बाहर करी देली खाउ जा आउ झोळ खाई कि कते कहिबो टेस्ट हेजी कि नाही बहुत बढ़िया हेजी बहुत ही उंदा हेजी आपण टेस्ट करिवे। हो बाकी डिटेल्स मो वाइफ कहिबे कौन कौन आधे पड़ी केमिति प्रिपेरेशन हैला सेतपे निश्चित वीडियो डी भूलिबे नी निश्चित वाच करिबे। थैंक यू सो मच। चिकन अच्छे से हाफ बॉयल हो चुका है, मसाला भून चुका है, तेल उठ चुका है। हम इसी टाइम पे पानी दे देंगे और 2 व्हिसिल लगाएंगे कुकर को बंद करके।
ब्लैक हेन कसा हला परे मु मो हस्बैंड को दे थी से आपण मानक कहिले एटा मेडिसिनल चिकेन बोली ता विषय आपण मानक किछि कहिले आउ एबे मु तातरे पानी दे कि ताको दुईटा हुइसिल लगे देबी कुकर बंद करिके तापर आपण मानक सर्व करिके देखेबी। अभी दो हुइसिल आने के बाद मैं कुकर खोल के आपको दिखाऊंगी कलर कैसा हुआ है। और ये देखिए मैं फाइनली आपको दिखा रही हूँ, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स, बहुत ही कम तेल मसाला में मैंने बनाया है। ये देखिए इतना अच्छा लग रहा है देखने में, यकीन मानिए बहुत यम्मी था। और अभी मैं हस्बैंड को दे रही हूँ और मैं मेरे बेटे को दे रही हूँ, वो खा के आपको बताएंगे कैसा बना हुआ है। एटी सुनु चो कड़कनाथ खाई की मत दिए कहल झोलटा केमती है, कसा तो खाई भल लगी झोलटा केमती है कह। अल्टीमेट बहुत ही एक्सलेंट बनी, कितनी प्रिपेरेशन होती डिटेल्स जाना चाहिए मो वाइफ बेटर एक्सप्लेन करेंगे कौन कौन इनग्रीडियंट्स पड़ी। बस मुझे कह चाहिए ब्यूटीफुल प्रिपेरेशन। थैंक यू अमन, बताना कैसे बना हुआ है।